Hello and welcome to Jha classes. It's day for spoken English and it's day 10, right? तो पिछली सारी वीडियोस में हमने क्या देखा कि वी हैव लर्नड imperative sentence, how to speak in using imperative sentence, right? और इसके अलावा हम अभी जो है फोनिक साउंड पे प्रैक्टिस कर रहे थे कि आखिर जो अल्फ़ाबेट्स के लेटर्स हैं उसको कैसे, उसका साउंड किस तरह से आता है। अलग अलग केसेस में डिफरेंट साउंड्स जो आते हैं, जैसे वावल्स के डिफरेंट मल्टीपल साउंड्स हैं या फिर कॉन्सोनेंट्स के मल्टीपल साउंड्स हैं, राइट। तो आज की क्लास में सबसे पहले तो मैं ये कहूँ कि उस वॉवल यानी कि उस जो फोनिक साउंड है उसको कंप्लीट करेंगे पहले, और इसके अलावा जो आज सबसे इम्पॉर्टेंट मैं आप सबों के साथ शेयर करना चाहूँगा दैट इज़ कि जब आप किसी को थैंक यू कहते हो ना, धन्यवाद देते हो, आप शुक्रिया अदा करते हो, तो एक्चुअली में क्या सिर्फ आप थैंक यू कहना चाहोगे या फिर थैंक्स कहना चाहोगे? सिर्फ यही, ये दो वर्ड काफ़ी फेमस है, लेकिन क्या इससे अच्छा कह सकते हैं हम? कैन वी से समथिंग डिफरेंट और समथिंग बेटर देन दिस? ऑब्वियसली कह सकते हैं। तो आज उसके भी थोड़ा अलग अलग वेज सीखेंगे कि कैसे हम थैंक यू को थोड़ा अलग तरीके से कहें और थोड़ा और इम्प्रेसिव वे में कहें। विल जस्ट वर्क ऑन दैट पार्ट एज वेल, बट उससे पहले लेट्स फिनिश द फोनिक साउंड ऑफ अल्फाबेट्स। अल्फाबेट्स के जो साउंड्स हैं उसको कंप्लीट करते हैं, ओके? और कितनी प्रैक्टिस चल रही है आप लोगों की? इम्पेरेटिव पे कैसे किस तरह से प्रैक्टिस कर रहे हैं आप? प्लीज़ डू कीप प्रैक्टिसिंग ऑन दैट ऑल, सो दैट कि आपका रिदम ना बिगड़े, है ना। आप अपना कंटिन्यूस प्रैक्टिस रखें, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इसके ख़त्म होने के बाद डायरेक्ट हम लोग टेंस में एंट्री करेंगे और फिर वहां से जो है आपकी जर्नी इंग्लिश की बहुत बड़ी होने वाली है। सो लेट्स कंटिन्यू विद दिस स्पोकन इंग्लिश डे 10। ओके, तो पिछला हमने लास्ट तक कहाँ तक किया था? हमने आर तक कर लिया था। र अलग अलग साउंड्स आपने देखा, र के कितने साउंड्स हैं, आर के केस में कितने साउंड है, एच में कितने साउंड है, कहाँ कहाँ साइलेंट हो सकता है, ठीक है। अब इसी को आगे बढ़ाते हुए हम देखते हैं यहाँ पे 19 स। अब देखिए लेटर एस में ना बहुत कंफ्यूजन होती है। बहुत सारे जो हमारे मतलब नॉर्थ इंडिया के जो लोग हैं, मैं स्पेशली कहूँगा कि कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसमें, क्योंकि उनको कन्फ्यूजन आती है स और श। मुझे भी आती है कभी कभी, तो क्योंकि मैं भी वहीं से हूँ तो मुझे भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो मैं यहाँ पे जो है कन्फ्यूजन दूर करना चाहूँगा, स और श कहाँ बोले आप, ठीक है। तो एक तो स होता है जिसमें आपको क्या करना है कि आपका जो टंग है ना वो उसको स्ट्रेट रखनी है। टंग को स्ट्रेट रखिए और साथ में अपना टीथ जो है बिल्कुल जॉइंट रखिए। फिर ट्राई कीजिए कि आप स का उच्चारण करें, स, है ना। और जब आप श बोलते हो, एसएच वाला श बोलते हो, तो उस केस में आप क्या करो कि आपका टंग ना थोड़ा अपर, जो आपका अपर वाला पार्ट जो है जिसको हम तालू कहते हैं, उससे अटैच करिए, हल्का उधर की तरफ बेंड करिए और फिर ट्राई कीजिए कि आप श बोले, श, है ना। तो दिस इज हाउ यू कैन डिफरेंशिएट बिटवीन दीज टू, राइट। तो कहाँ पे स देख सकते हैं आप? स का प्रोनाउंसिएशन जैसे एस डबल ई सी, सलाइन, सेवन, है ना, सेंट। तो जनरली इन सब केसेस में आपको स बोलना है। कैसे स बोलना है? दोनों टीथ को जॉइंट रखेंगे और स्ट्रेट टंग से जो है आप अपना स का प्रोनाउंसिएशन। अब ये जो श है, एस एच, जब एस के बाद एच आ जाता है, एस के बाद एच आ जाए तो उस केस में आपको प्रोनाउंस करना है। उस केस में जो इसका साउंड आता है श, नॉट स, स नहीं आता, श आता है, श। तो श के केस में जैसे एस एच ई, शी, शेम, है ना, बहुत सारे। और कहाँ कहाँ पे आ सकता है श? जैसे एस यू हो ना, जब ये आपके पास एस यू होगा तो उस केस में भी आपको श का प्रोनाउंसिएशन करनी है। लाइक सुगर, शुगर, नॉट सुगर, सुगर नहीं, बहुत सारे लोग सुगर कहते हैं, नो, इट शुगर, शुगर, श्योर, श्योर, एनश्योर, राइट। अब जैसे TION, शन होता है ये, TION,
जब कभी लास्ट में TION हो ना तो इस केस में भी आपको श का प्रोनाउंसिएशन करना है, शन। जैसे इंट्रोडक्शन, लोकेशन, है ना, प्रोफेशन। तो इस तरह से आप जो है श में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं स और श में। क्लियर हो रही है बात? श और श, तीन केसेस में आपको इस श का प्रोनाउंसिएशन SH SU TION, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 20, दैट्स T। लेटर T सिर्फ एक ही साउंड है, दैट्स ट। T के लिए सिर्फ एक ही साउंड याद रखनी है आपको, ट। ये है टोमेटो एंड टॉल। टोमेटो, टॉल, कहीं पे भी T से जो है प्रोनाउंस टू, है ना। तो इन दैट केस यू कैन सी दैट कि इट्स कमिंग साउंड, इट्स कमिंग ओनली T, ट साउंड आ रहा है, करेक्ट। अब फिर से नेक्स्ट वॉवल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वॉवल में देखिए आप कि यू के लिए ना 4 साउंड्स हैं, देयर आर 4 काइंड ऑफ साउंड्स। तो 4 कौन कौन से साउंड है? पहला तो छोटी ऊ की मात्रा, ऊ, ऊ कहते हैं, जैसे फुल, फुल। यहां पे आप देखिए कि बहुत जल्दी निकलना चाहते हैं यू में, यू आर जस्ट ट्राइंग टू मूव वेरी अर्ली, तो फुल, पुश, है ना। जहां पे ऐसा सिर्फ यू हो ना तो यू सिंपली से दैट, ऊ भी कह सकते हो, ऊ कहते हैं। अब देखिए कि अ का साउंड कहां पे आएगा। यहां पे यू में जो है अ का साउंड भी आता है, जैसे आप देखे होंगे सन, SUN सन। एक तो SON वाला भी होता है और ओ के केस में भी अ का साउंड आता था, यहां भी आएगा SUN सन है। अर्जेंट है, यू कैन सी दैट, अर्जेंट, लाइक। तो यू कैन हैव द साउंड ऑफ अ। इसके अलावा इसका साउंड जो नेक्स्ट हो सकता है यो, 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 जैसे क्योर, यो, है ना। यो में आपकी जो है मात्रा देखिए ओ, औ की मात्रा, यो, क्योर, क्योर, एल्योर, एल्योर का मतलब है ललचाना, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हो कि यू के केस में, इन केस ऑफ यू इट हैज अ मल्टीपल साउंड, दैट इज ऊ, अ, यू, यू। अब यू कहां पे बोलना है? यू देखते हैं आप, यूनिवर्सिटी, यूज, है ना। और जैसे कि अ में देखिए अम्ब्रेला बोल सकते हैं, है ना, यूनिवर्सिटी, यूज। तो वहां पे भी आप यू का जो है यूनिटी, इन दैट केस ऑल्सो यू कैन जस्ट सी दैट यू की जो है साउंड आती है इन दैट केस। सो 4 काइंड ऑफ साउंड इज देयर विद द यू। अब इससे आगे निकलते हैं, लेट्स मूव फॉरवर्ड द नेक्स्ट वन, वी। वी के केस में वैसे इसका साउंड क्या है? व है। व कैसे बोलना है ध्यान रखिए, वी का भी व साउंड होता है एंड डब्ल्यू का भी व साउंड ही होता है, लेकिन दोनों में डिफरेंस कैसे करेंगे आप? तो जब आप व बोलते हो तो उस केस में आपका अपर टीथ और लोअर लिप्स जो है मैच होना चाहिए। अपर टीथ एंड लोअर लिप्स। कैसे ध्यान रखेंगे? वी, व कैसे बोलेंगे? व अपर टीथ एंड लोअर लिप्स का कंबाइन होने के बाद जो है ये साउंड निकलता है, वेरीफाई, वैल्यू, वेरीफाई, वैल्यू, अंडरस्टैंडिंग। नेक्स्ट वन जो डब्ल्यू वाला व है, उसमें आपको क्या याद रखना है कि इसमें थोड़ा राउंड लिप्स करना है आपको ना, अपने लिप्स को थोड़ा सा कर्ली करना है, जैसे वट, वट, वेल, वट, वेल, वेयर। आप देख रहे होंगे कि जो लिप्स है वो थोड़ा सा जो है सर्कुलर वे में बेंट हो रहा है। इसमें क्या हो रहा था? व में ये हमारा टीथ और लोअर लिप्स कंबाइन होने के बाद साउंड आ रही थी, बट हियर इन केस ऑफ डब्ल्यू वी एक्चुअली से वेल, वेल साउंड। एक्चुअली हमारा लिप्स जो है थोड़ा सा राउंड लिप्स हो जाता है, राउंड लिप्स। सो व्हाट यू, बस ये डिफरेंशिएट आपको ध्यान रखना है कि इन केस ऑफ डब्ल्यू व यू हैव टू कीप योर लिप्स राउंड, लाइक वेल, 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 व्हाट, व्हाट, वेयर, विच, है ना, ऐसे ध्यान रखेंगे। मूविंग टू द नेक्स्ट वन, दैट इज एक्स। एक्स, है ना, कस, यहाँ पे कस पढ़ते हैं, एक्स पढ़ते हैं ना, जैसे देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि एक्स का यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन बॉक्स, कस, है ना, कश, बॉक्स, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा, कस, है ना, कस की साउंड, कस की जो है साउंड निकल के आ रही है। और इस एक्स का जो दूसरा साउंड हो सकता है ज, ज।
यहाँ भी याद रखें ये नुक्ता जो लगा है वो ज, वैसे एक तो ज होता है और उसके नीचे यदि नुक्ता लग जाए तो ज ज, ठीक है ना। बजिंग साउंड, जैसे एक कोई हनी बी जो है साउंड प्रोड्यूस करके जब बजिंग साउंड करते जाता है, वैसे ही ज। जैसे एग्जाम ज, जेरोक्स जीरोक्स, राइट, एक्सी जीरोक्स। तो लेटर एक्स कैन हैव द टू साउंड, दैट इज कस बॉक्स, एंड द नेक्स्ट वन इज ज। फिर 25 पे चलते हैं, द सेकेंड लास्ट वन, दैट इज वाई। वाई क्या पढ़ते हैं इसको, वाई पढ़ते हैं, वाई। तो इसका एक साउंड है य, जैसे यंग है, यल है, यॉक है। आप कहीं भी देखिए, सो इट हैज ओनली वन साउंड, दैट इज य, राइट। आई होप यू आर गेटिंग ऑल राइट। Finally, we are reaching to the last one, that's 26, and it is Z. इसको बहुत सारे लोग Z पढ़ते हैं और आज के टाइम पे Z पढ़ते हैं, Z, है ना। तो डिपेंडिंग अपॉन यू कि आप कैसे प्रोनाउंस करना चाहेंगे। तो इसका जो साउंड आ रहा है वो भी Z ही आ रहा है, Z, जैसे जू, जेब्रा, जूम, अंडरस्टैंडिंग दैट। तो what we have learned is the sound of the alphabets are very critical one and a very important one, so that कि हम अपने हमें ये पता हो कि कहाँ पे किस तरह से साउंड प्रोड्यूस करना चाहिए, राइट। तो आई होप कि आप सबों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग था, है ना। तो अब थोड़ा सा हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम कोई भी वर्ड का साउंड प्रोड्यूस करें तो इन सब लेटर्स का जो है जो भी साउंड है उसका ध्यान जरूर रखें। ओके, अब चलते हैं second part of this class. Let's move on. Okay.